जय जगन्नाथ। मु प्रसन्न आपण मानक स्वागत करुछे आम चैनल पीएनजी ब्लॉग्स को। हाँ, जदि आम ओडिशार कौनसी एक दर्शनीय स्थान को बुली जावाई इच्छा प्रकाश करूँ तेबे से तो निश्चित रूप स्थान पाइब से प्रकृत भूस्वर्ग दारिंग। सबुज घन जंगल मध्य अवस्थित एक कंधमाल जिलार दारिंगबाड़ी सदरे प्रकृतिर एक सुदूर वन इलाकारु झरी आसे पहाड़ शिखर खसी पड़ुथिबा बुंदा बुंदा जलधारा। तार कुलुकुलु संगीत सुर रे चंचल मन को नहीं जाए एकाग्रता आड़क। हाँ, पहाड़र पृष्ठदेश प्राय 118 पाहाच ओह्लाई जिबा परे देखिबाकू मिले सेही मृदुबंद जलप्रपात। वास्तव में आम कल्पनार ऊर्ध्वरे तार दृश्य झरणार निकटवर्ती हेउथिबा क्षणी बढ़ी बढ़ी जाउथाए तार संगीत झंकार। मनरे द्विगुणित हेउथाए ताकू देखिबार आवेग। हाँ सांग माने, वर्तमान आमे से मृदुबंध जलप्रपात सामने पहाड़ शिखर धीरे धीरे झरी पड़ुथिबा से जल छिटा बास उदास मन को हालुका करिबा पाई एही प्रकृत शोभाराज्यर दर्शन यथेष्ट। सांग माने, ए प्रकृत शोभारण्य मध्य थिबा ए नियारा झरणाटी को किछि समय उपभोग कर सारिबा परे आमे यात्रा करिथिलु सेही कॉफी बगीचा अभिमुखे। कॉफी बगीचा रे सुखा जाइथिबा गोटा गोटा कॉफी पुणी सेथिरु तैयारी कॉफी गुंड। हाँ सांग माने, कॉफी बगीचार सामना रे बिक्री हेउथाए कॉफी, हलदी, गोलमरीच गुंड एवं तासह सेही अंचल रे अमल हेउथुबा विभिन्न फसल। कॉफी बगीचा मध्य प्रवेश करू करू आमे देखा पाइबा गछरे गुरुंडी गुरुंडी माली जाइथिबा कॉफी गछ गुड़िक ता सहित पाइन गछ को आधार करी माली माली आकाशमुहा होइथिबा सेही गोलमरीच गछ गुड़िक मध्य दृष्टिगोचर हेब। आज्ञा हाँ, गोलमरीच गछरे झुलुथिबा पेंथा पेंथा गोलमरीच सतरे मने हुए सते जेमिति राजकुमारी कानरे झुलुथिबा कानफुल परी। हाँ सांग माने, कॉफी बगीचा रे बुलु बुलु हठात नजर पड़ जाए पाचेरी मध्य टिकी टिकी ठेकुआ मानक उपरे ईषत धला वर्णर
କୁନି କୁନି ଠେକୁଆମାନେ ବିଚରଣ କରୁଥାନ୍ତି। ହଁ, ତା ସହିତ ନିଜ ରୂପ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟକୁ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରୁଥାନ୍ତି ସେହି ଦର୍ଶକମାନଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ। ହଁ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଗୋଟିଏ ଚାଉଳରେ ଗଢ଼ା ପରି ଦେଖାଯାଉଥିବା ଏହି କୁନି କୁନି ଠେକୁଆମାନେ ଆମକୁ କ୍ଷଣିକ ଆନନ୍ଦ ଦେଉଥାନ୍ତି ସତ, କିନ୍ତୁ ବାସ୍ତବରେ ସେମାନେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ପରାଧୀନ। ଆମ ସ୍ୱଳ୍ପ ଆନନ୍ଦ ପାଇଁ ଏଭଳି ନିରୀହ ଜୀବଜନ୍ତୁଙ୍କୁ ବନ୍ଦୀ କରି ରଖିବା କେତେ ଦୂର ଠିକ୍? ଉତ୍ତର ତ ଆପଣଙ୍କର। ହଁ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଥିବ ମତାମତ ନିଶ୍ଚୟ ଦେବେ। ପୁଣି ଆଉ ଏକ ନିଆରା ଭିଡ଼ିଓରେ ପୁଣି ଦେଖା ହେବ। ସେଥି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।